अस्सलामुअलैकुम गाइस, मैं हूं सरदार इस्लाम सरदार मोबाइल हसन टावर LG35 से। तो आज हम अपने व्यूवर्स को आईफोन 13 प्रो मैक्स में जो वाइड डिस्प्ले का इशू आता है उसको हल करेंगे और आप सबको दिखाएंगे कि ये प्रॉब्लम किस तरह ख़त्म किया जा सकता है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा।